क्या तुमने सोचा जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंख क्यों बंद हो जाती है? इसका क्या लेना देना है इसके साथ? तो देखो, पहले ये समझो कि हमें छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल जैसे डस्ट या परफ्यूम वगैरह घुस जाते हैं और नाक में ब्रेक डांस करने लगते हैं, नाक में इरिटेशन करते हैं, तो दिमाग के पास सिग्नल जाता है और दिमाग बोलता है कि भैया ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो फटाफट इन्हें बाहर निकाल दो। और हमें छींक आ जाती है ताकि वो गंदे पार्टिकल्स बाहर निकल जाएं। पता है, छींक एक बार आए ना तो चलता है, पर ये तो आती ही जाती है, रुकती नहीं है। खैर, छींक आते वक्त हमारी आंख इसीलिए बंद हो जाती है क्योंकि वो जो गंदे पार्टिकल्स अभी अभी नाक से बाहर निकले हैं वो आंख में ना चले जाएं। इसीलिए छींक इतने प्रेशर के साथ आती है कि आज छी सामने वाले की आंख में जाए, अपनी आंख में नहीं। क्या तुमने सोचा जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंख क्यों बंद हो जाती है? इसका क्या लेना देना है इसके साथ? तो देखो, पहले ये समझो कि हमें छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल जैसे डस्ट या परफ्यूम वगैरह घुस जाते हैं और नाक में ब्रेक डांस करने लगते हैं, नाक में इरिटेशन करते हैं, तो दिमाग के पास सिग्नल जाता है और दिमाग बोलता है कि भैया ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो फटाफट इन्हें बाहर निकाल दो। और हमें छींक आ जाती है ताकि वो गंदे पार्टिकल्स बाहर निकल जाएं। पता है, छींक एक बार आए ना तो चलता है, पर ये तो आती ही जाती है, रुकती नहीं है। खैर, छींक आते वक्त हमारी आंख इसीलिए बंद हो जाती है क्योंकि वो जो गंदे पार्टिकल्स अभी अभी नाक से बाहर निकले हैं वो आंख में ना चले जाएं। इसीलिए छींक इतने प्रेशर के साथ आती है कि आज छी सामने वाले की आंख में जाए, अपनी आंख में नहीं।